अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स। आज मैं आपके लिए USB सॉकेट्स लेकर आया हूँ जिसमें पावर भी है और USB सॉकेट्स भी हैं और बहुत ही हैवी क्वालिटी है। इंडिविजुअल स्विच हैं, क्वालिटी हीट रेजिस्टेंस भी है। होम और ऑफिस दोनों के लिए यूज़ कर सकते हैं। यूनिवर्सल सॉकेट्स है, LED इंडिकेटर्स हैं और ये लोकल नहीं है, इम्पोर्टेड चीज़ है। और ये जिसकी अनबॉक्सिंग करते हैं आपके सामने, ठीक है। BRI का ये देखें जी, बहुत ही प्यारी वायर है, यूरोप प्लग है। ये देख सकते हैं जी, इसके साथ 6 पोर्ट भी दिए हुए हैं, चार्जिंग भी आप कर सकते हैं। और ये सॉकेट्स भी हैं और ये इसके इंडिकेटर लाइट वगैरह भी है और ये बटन वगैरह ये देख सकते हैं। स्मार्ट वालों की तरफ से इलेक्ट्रिकल पावर स्ट्रिप है और इम्पोर्टेड है।